बोलो ना। हेलो। बोलो बोलो। हाँ, अपना नाम बताइएगा साहब, भूल गया मैं। मेरे क्यों आपको मैंने बोल रहा था ना, नहीं, आपने तो ठीक ठीक रिकॉर्ड ठीक, किया कोई होगा तो ना नहीं, नाम। बात करने के लिए मैं बोल रहा था। हाँ। मैं ये पूछ रहा था कि मैंने क्या चीट किया। मैंने आपने जो स्विच किया वो तो मैं अभी देखूंगा ना, आपकी कंपनी के नाम से फ्रॉड का केस डालूंगा ना मैं हाँ भी। हाँ, डालिए डालिए डालिए, बिल्कुल वो ना, मैं मोस्ट वही वेलकम, मोस्ट वेलकम। तो वही ना, तुम्हें नाम बताने में प्रॉब्लम है तो पूछ इसका। लो ना, उसको मैं पता है, देखूंगा उसे उसको सब पता है, पूछ लो, तो आपने अपने उसको भाई भी साहब सब से पूछ पता है लो। ना, तो आप मैं तो बताओ, मैंने 25,000 में तय किया, 15,000 लेने के पेमेंट, अगर काम ज्यादा था। सुन के बोर हो गया अजीत भाई। अच्छा ठीक है, बोर हो गए तो आप बोर होते रहिए, आपका भी मैं अभी थर्ड वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। हाँ डालो ना यार, आप ठीक है, मेरा भी वीडियो डालो, किसी का भी वीडियो आपका भी मैं डालता हूँ। और जो डालो। पुलिस कंप्लेंट किया, आप में भी कहूंगा कि आपने मुझे रिकॉर्डिंग, मेरे पास भी आपके पास भी है। बिल्कुल मेरे ठीक है, पास तो चलेगा ना भाई। ठीक ठीक। मेरे पास भी चलिए, रिकॉर्डिंग है, धन्यवाद, आपके पास भी आपसे बात रिकॉर्डिंग है। करके बहुत बढ़िया लगा। मुझे भी बहुत ठीक बढ़िया है। लगा तुम्हारा अब, वीडियो अब, भी। अब, भाई तेरा अब, तुम्हारा वीडियो भी 2 ही लोग देख रहे हैं, आ? एक ने मैंने देखा है, एक उसने देखा है। किसने वीडियो भी नहीं देखा है तुम्हारा यूट्यूब पे। अरे कोई जो दिक्कत नहीं, सब्सक्राइबर है कोई यार दिक्कत तुम्हारे। नहीं, कोई दिक्कत नहीं यार, डोंट वरी, और मैं भी वही डोंट वरी। आप अपने भाई के प्रेम में रहिए। धोखा तो मैं खाया हूँ ना, धोखा जो किसने धोखा खाया मैं खाया हूँ तो मुझे पता है। मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है ना, धोखा इसलिए किसने आप खाया परेशान है। नहीं होइए। जब आपको कोई दिक्कत नहीं तो आप मुझे कॉल क्यों कर रहे हैं? मैंने कब कहाँ पे फोन किया भाई। मैं तो आपका नंबर जानता नहीं था ना। मैंने तुमको फोन किया कि बीच का रास्ता कोई निकलता होगा तो बता, क्योंकि तुमने जो कल बात किया हाँ, कि 25,000 रुपए मुझे वापस, नहीं नहीं, 15,000 मुझे 25 नहीं, वापस 25 करो। नहीं, नहीं नहीं नहीं, और मैंने मुझे जो 15 पैसे दिए, नहीं नहीं नहीं, मैंने 15,000 जो मुझे पैसे वापस दिए हैं, 15,000 वो वापस कर दीजिए, या करो। हमारा 25,000 का प्रोजेक्ट कंप्लीट कीजिए और 10,000 आप अपना ले लीजिए। मैंने मेरा काम किया है, मेरे भाई ने, अरे उसने हार्ड होता है यार, 25,000 का तुम काम इसी फील्ड किया। में होके का तो काम किया, काम किया, काम पूरे का हुआ था ना। अरे भाई मैं क्या बोल रहा तो हूँ, अधूरा काम कोड लेके मैं क्या करूंगा? आरती अधूरा उतारूंगा? अधूरा कोड लेके तुम क्या करोगे अबू, तुम तुम्हारा देखो भाई। मैंने कहा कि पूरा काम कर दो, पूरे पैसे लो, या मैंने मेरे पैसे, या तो एक आपको मिनट ज्यादा काम था, आप पेमेंट से पहले बोलते, पेमेंट लेने के 2 घंटे बाद। वाह जी भाई, वाह, धन्यवाद। आप भी हो से, आपके भाई भी हो सही। मैं तो सही हूँ ठीक ना है, भाई। ठीक है, ठीक है, ठीक है। सही है। आपसे बात करके अच्छा लगा।